Montaj var. Dani Soler. Olha isso. Podemos portar assim. DPL District Police Lines Sopore and distinguished guests और मेरे प्यारे अजीज भाइयों, guests from the media fraternity, I thank you all for being over here. Today it is sewing machine distribution among the lot of the population to whom we all owe a lot. The AAY and BPL families will be distributed sewing machines. There are almost 60 families which will be benefited by Civic Action Programme of Police Sopore. In this regard, I have a list with me and I have all distinguished guests here with me. Today's list of guests who will distribute it includes Shamim Saab, the accounts officer of PD Sopore, the accountant Hilal Ahmad Sahab and other team members of PD Sopore and DPL Sopore. On behalf of our police head, Mr. Shabir Nawab Sahab, we will be distributing these sewing machines among the beneficiaries today. Before taking the name of the beneficiaries, I request all the guests that together for distribution, and I hand over mic to my Inspector Tariq Saab so that he may name these beneficiaries one by one. Thank you so much. जैसे DSP साहब ने बताया कि जो ये स्विमिंग मशीन्स हैं हम 60 फैमिलीज में लगभग दे रहे हैं। इनमें से कुछ जो लोग हैं वो शायद खुद नहीं आए हैं, तो उनका हम होल्ड करके रख रहे हैं, लेकिन बाकी मैं नाम के हिसाब से बुलाऊंगा, वो मेहरबानी करके आएंगे और DSP साहब और दीगर से हासिल करेंगे। मुक्त मुश्ताक अहमद परा, डांगरपुरा सोपोर। बिस्मा मुश्ताक। निशान टुकड़ा हाँ कैप्टन करेंगे। मोहम्मद शाबान लोन, मोहम्मद सुल्तान, हतलंगा सोपोर। लड्डू लडूरा। लोन मोहम्मद यूसुफ। तो नहीं दो नसरीना और अहमद शिकार लोन मोहम्मद अकबर लोन। अब्दुल रशीद मीर। योगन आयसिया नबी, गुलाम नबी हजा। मोहम्मद अकबर मला। रोज़ फातिहा। दार गुलाम मोहिद्दीन। बशीर अहमद शेख ठगुन, हदीपुरा सोपोर। आप वेट करें जिसका नाम सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत सोपोर पुलिस ने यहाँ 60 BPL और AAY फैमिलीज सबके उनके जो बेनिफिशरीज़ के में हमने डिस्ट्रीब्यूट सिविंग मशीन डिस्ट्रीब्यूट की। ये सोपोर पुलिस अंडर द
leadership of SSP Shabir Nawab Saab and our DIG Vivek Gupta Saab, under the overall supervision of DG Saab Kashmir Police. तो हमारी ये कोशिश रहती है कि सोसाइटी में कैसे हम अपने हिस्से की कंट्रीब्यूशन करें और कैसे हम जो बेनिफिशरीज़ हैं, जो बेचारे जो मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी के कुछ लोग हैं, उनको कैसे हम हेल्प कर पाएँ। ये प्रोग्राम जेके पुलिस करते आई है और आगे भी हम ऐसा प्रोग्राम करते रहेंगे। सर, ये जो एक्शन टारगेट लोग आप लोगों ने यहाँ पे ये प्रोग्राम किया, क्या इससे पहले भी ऐसे प्रोग्राम्स यहाँ पे हुए थे? हाँ, इससे पहले भी ऐसे प्रोग्राम हुए थे, तो ये थोड़ा सा महसूस स्केल पे हुआ। इससे पहले भी हुए थे, इससे डिफरेंट प्रोग्राम्स, उसमें स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ व्हील चेयर्स है और स्विमिंग मशीन्स है, बाकी क्रिकेट किट्स है। ऐसे प्रोग्राम होते आए हैं और फ्यूचर में भी होते रहेंगे। ऐसे प्रोग्राम उन फैमिलीज के लिए जिनको पता नहीं है, उनको आप क्या मैसेज देंगे, कैसे वो अप्रोच करें इस ऐसी स्कीम्स के लिए? देखो, हमारे पास एक मैकेनिज्म है। सपोज मैं यहाँ पे सोपोर में DSP DR हूँ, तो हम इस चीज़ का जो इनके जो डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह, इसके नोडल अफसर जो हर किसी डिस्ट्रिक्ट में DSP DR ही होता है, तो हम जो कंसर्न यूनिट्स हैं, सपोज़ यहाँ पे मैं कहीं और से हूँ, मुझे यहाँ इलाके का ज़्यादा पता नहीं है, मैं लोगों को नहीं जानता, तो हम क्या करते हैं, हम एक सिग्नल फ्लैश करते हैं जो कंसर्न पुलिस स्टेशन हैं, और कंसर्न पुलिस स्टेशन को हम ये करते हैं कि हर किसी पुलिस स्टेशन से जो वो 5 या 10 बेनिफिशरीज का लिस्ट हमें देंगे अलॉन्ग विद देयर राशन कार्ड्स। तो हमें ये लिस्ट वहाँ से आ जाती है। तो हम रिक्वेस्ट करेंगे आपके माध्यम से भी लोगों को कि वो स्कीम्स के तहत वो वेल अवेयर रह रहे हैं, और कंसर्न थानों में भी जो SHOs कंसर्न है उनको भी हम बताएंगे कि इसकी वाइड पब्लिसिटी हो अपने अपने इलाकों में। थैंक यू।